हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है ब्यूटी विद तबस्सुम के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ अस्थमा के रोग के लिए 2 घरेलू उपाय। फ्रेंड्स, जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम होती है उन्हें बहुत ज़्यादा खांसी भी आती है, उनकी सांस की नली में कफ जमा हो जाता है जिससे उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है। तो आपके लिए मैं ऐसे 2 घरेलू उपाय बताती हूँ जिन्हें आप इस्तेमाल करके रेगुलर अपने रोज़ रूटीन में आप उन्हें यूज़ करिए, जिससे आपको अस्थमा रोग में काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा, आपको बहुत आराम मिलेगा और ये आपकी अस्थमा रोग को दूर करने में बहुत हेल्पफुल रहेंगे और उसकी जो आपको प्रॉब्लम है खांसी की उसे बहुत हद तक ख़त्म कर देंगे। तो मैं आपको बताती हूँ कि वो कौन से 2 घरेलू उपाय हैं। तो फ्रेंड्स, मेरी इस वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि लोगों को मेरा ये वीडियो और लोगों तक भी पहुंच सके। तो उसके लिए चलिए मैं बताती हूँ फटाफट 2 घरेलू उपाय। तो फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, हमें तुलसी की पत्ती ले लेना है। देखिए मैंने यहाँ पे तुलसी की पत्ती ले ली है, आपको कम से कम 20 तुलसी की पत्ती ले लेना है, यानी कि 15 से 20 तुलसी की पत्ती आपके पास हो। और ये उपाय बहुत इजी है। आपको क्या करना है, आपको इसमें ये काली मिर्च पाउडर है, ये मार्केट में आपको मिल जाएगा, नहीं तो आप घर में ही काली मिर्च मिक्सी में पीस सकते हैं। उसके बाद हमको थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर लेना है। ये मैं आपको स्पून में क्वांटिटी से बता देती हूँ। ये मैंने इतना ले लिया है, 1-2 चुटकी काली मिर्च पाउडर है और ये 20 तुलसी की पत्ती हैं। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, एंटीबायोटिक होती है, इसकी बहुत सी मेडिसिन्स बनती हैं, ये बहुत सी बीमारियों में इस्तेमाल की जाती है और बहुत फ़ायदा करती है। तो इस काली मिर्च के पाउडर के साथ में हमको ये पत्ती मिला के खा लेनी है, यानी कि आप इसका सेवन करिएगा इस तरीके से। ये पूरा चम्मच आपको ऐसे लेके खा लेना है, तो आपके अस्थमा रोग में आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ये आपको सुबह और शाम 2 टाइम लेना है। अगर आप किसी व्यस्तता की वजह से 2 बार ना ले सके तो कम से कम 24 घंटे में 1 बार इसे पर डे आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको 5 से 6 दिन में बहुत फ़ायदा महसूस होगा। दूसरा जो इसका उपाय है अस्थमा रोगी के अस्थमा को कम करने का, वो मैं आपको बताती हूँ। उसके लिए हमें क्या करना है फ्रेंड्स, उसके लिए हमें हल्दी ले लेना है। ये मैंने हल्दी ले ली है। हल्दी भी आप जानते हैं बहुत एंटीबायोटिक होती है, गुणकारी होती है, बहुत हेल्पफुल होती है। तो हमको ये हल्दी ले लेना है, ये हाफ स्पून हल्दी लेंगे आप और उसमें 2 चम्मच आपको शहद मिला देना है। ये शहद आप मार्केट से ले लिएगा, अच्छी क्वालिटी का शहद लिएगा, ऑर्गेनिक मिल जाए या आपको ओरिजिनल शहद मिल जाए, क्योंकि अगर आयुर्वेद में ओरिजिनलिटी नहीं होती है तो दवा उतना असर नहीं करती है। तो कोशिश करिएगा जो भी प्रोडक्ट्स आप यूज़ करें वो ओरिजिनल हो। हमको क्या करना है, यहाँ ये 1 चम्मच शहद मैंने लिया है, ये 1 चम्मच और ले लिया है और इसमें हमको ये हमारा हाफ टी स्पून हल्दी मिक्स कर देनी है। ये देखिए, ये हमारा अच्छे से पेस्ट मिक्स हो गया है, हल्दी और शहद बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। और फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, इस पेस्ट को, ये 1 चम्मच पेस्ट हमको सुबह और शाम चाट के खाना है, यानी कि आप इसको खाएंगे 1 चम्मच सुबह में और 1 चम्मच शाम को बेड के टाइम पे, और इसके ऊपर आपको हल्का सा गुनगुना पानी पी लेना है। तो ये मेरी 2 आसान सी रेमेडी हैं, ये आप देखिए, ये आपके अस्थमा रोग में बहुत आपको बेनिफिट देंगी, आपके अस्थमा रोग को कम करने में बहुत हेल्पफुल रहेंगी, आपकी सांस की प्रॉब्लम को
ठीक करने में मदद करेंगी, क्योंकि ये आयुर्वेदिक है, एंटीबायोटिक है, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी एलर्जिक हैं। ये इनमें ऐसे गुण हैं जो मेडिसिन में यूज़ किए जाते हैं। इनको इस्तेमाल करके आप इसे इस्तेमाल करिए और फ़र्क देखिए। अगर आपको मेरे ये 2 उपाय अच्छे लगे हों तो अपने फ्रेंड सर्किल में भी ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय।